بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. تحقیق سے متعلق تحقیق اور اصول تحقیق سے متعلق بہت سی اہم باتیں آپ حضرات کے ساتھ کرنی ہیں. سب سے پہلے بات کرتے ہیں تحقیق کی بنیادی اقسام کے بارے میں کہ تحقیق کی بنیادی اقسام کون کون سی ہیں. اچھا میں نے یہاں عنوان یہ قائم کیا ہے کہ تحقیق کی بنیادی اقسام کون سی ہیں. یہ میں نے اس لیے کیا کیونکہ تحقیق کی جو کل اقسام ہیں وہ بہت سی ہیں, بے شمار اقسام ہیں. کسی نے 5 اقسام کس ذکر کر دی, کسی نے 10 ذکر کر دی, کسی نے زیادہ ذکر کر دی. اگر ان سب کو جمع کیا جائے تو تقریباً 25 سے 30 اقسام بنتی ہے تقسیم کی, تحقیق کی اقسام. تو یہ جو تحقیق کی اقسام ہیں زیادہ تر تحقیق کے مختلف پہلوؤں پر مشتمل ہیں. اگر آپ نے تحقیق مثال کے طور پر کسی ادارے کے تحت رہ کر کر لی, اس کو سندی تحقیق کہہ دیا. کسی ادارے کے بغیر آپ نے خود سے تحقیق کر لی, اس کو غیر سندی تحقیق کہہ دیا جاتا ہے. اسی طرح زبان و بیان پر تحقیق ہے وہ لسانی تحقیق ہے, ادب پر تحقیق ہے وہ ادبی تحقیق کہلاتی ہے. کچھ تجرباتی تحقیقات ہوتی ہیں, کچھ تہذیبی سوانحی تاریخی تحقیقات. تو بھائی یہ تو پہلو ہے مختلف, میں اس پر بات نہیں کرنا چاہتا. یہ تو آپ جو انشاءاللہ تحقیق کے میدان میں آگے بڑھیں گے اس کے بے شمار پہلو آپ کے سامنے کھلتے چلے جائیں گے. لیکن میں بات کرنا چاہتا ہوں تحقیق کی دو بنیادی اقسام پر. اور وہ کیا ہیں جی؟ دو قسمیں ہیں, ایک ہے بیانیہ تحقیق اور دوسری ہے تجزیاتی تحقیق. تحقیق کے دو انداز ہوتے ہیں, ایک کو کیا کہا جاتا ہے؟ بیانیہ انداز. اور دوسرا انداز کون سا کہلاتا ہے جی؟ تجزیاتی انداز. بیانیہ تحقیق کیا ہوتی ہے؟ بیانیہ تحقیق کا مطلب یہ ہوتا ہے کہ آپ جو تحقیق کر رہے ہیں آپ کی تحقیق میں مقصد آپ کا یہ ہے کہ کسی چیز سے متعلق معلومات, خصوصیات اور حقائق کو جاننا. بیانیہ تحقیق کیا ہوتا ہے؟ کسی چیز کے متعلق اس کی معلومات, اس کی خصوصیات, اس کے حالات, اس کے جتنے بھی اوصاف ہو سکتے ہیں, جتنے بھی پہلو ہوتے ہیں, ان کو جاننا, ان کو جمع کرنا, ان کو مرتب کرنا. یہ کون سی تحقیق کہلاتی ہے جی؟ بیانیہ تحقیق. ٹھیک ہے جی. بیانیہ تحقیق کے مختلف انداز آپ حضرات کے سامنے موجود ہے. ایک ہے آپ مشاہداتی مطالعہ کرتے ہیں. آپ کیا کرتے ہیں کہ کچھ واقعات آپ نے کتابوں سے دیکھے, کچھ لوگوں سے مل کر کسی علاقے میں جا کر, جیسے میں نے مغرب کے بعد بات کی, سروے کیے جاتے ہیں, علاقوں کے دورے کیے جاتے ہیں, انٹرویو لیے جاتے ہیں, بات چیت کی جاتی ہے. یہ کیا ہے جی؟ بیانیہ تحقیق کا ایک طریقہ ہے جس کو مشاہداتی مطالعہ کہا جاتا ہے. اسی طرح بیانیہ تحقیق کا ایک طریقہ یہ ہے کہ آپ سروے کریں, سوال نامے تیار کریں. آپ نے دیکھا ہوگا مختلف اوقات میں مختلف قسم کے سروے کیے جاتے ہیں, سوال نامے آپ کو بھیجے جاتے ہیں, آپ سے ان کے جوابات مانگے جاتے ہیں. یہ سروے کیا ہے؟ معلومات جمع کر رہا ہے, کسی بھی چیز کے متعلق معلومات کو جمع کرنا, ان کو مرتب کرنا, خصوصیات کو سمجھنا, ان کو دیکھنا. یہ ساری چیزیں کیا کہلاتی ہیں جی؟ بیانیہ تحقیق کہلاتی ہیں. اسی طرح بعض اوقات کسی خاص شخص کے اوپر تحقیق کی جاتی ہے تو آپ اس سے ملتے ہیں, اس سے بات چیت کرتے ہیں. کچھ علاقے کے بارے میں ہیں تو آپ اس علاقے کا دورہ کرتے ہیں. اچھا یہی چیز اگر کتابوں میں آتی ہے تو کتابوں میں یہ ہوتا ہے, مثال کے طور پر آپ کسی کتاب کے منہج پر, کسی کتاب کے انداز بیان پر ریسرچ کر رہے ہیں, تحقیق کر رہے ہیں, تو آپ کیا کریں گے؟ اس کتاب کا مطالعہ کریں گے, اس کی شروحات کا مطالعہ کریں گے, ان کے مصنف کے حالات کا مطالعہ کریں گے,
किस अंदाज से उन्होंने की है, आप उस पर गौर करते हैं, गहराई में जाने की कोशिश करते हैं, इसको कहा जाता है बयानिया तहकीक, डिस्क्रिप्टिव तहकीक, डिस्क्रिप्शन। आपने आम एक उर्दू में लफ्ज बोला जा रहा है आजकल, अंग्रेजी जबान का लफ्ज है, डिस्क्रिप्शन का मतलब क्या होता है, मालूमात, किसी चीज की तफसीलात। ये बयानिया तहकीक वही डिस्क्रिप्टिव तहकीक है जिसमें चीज की मालूमात को जमा किया जाता है। आजकल जो मकाले लिखे जाते हैं ज्यादातर उलूम इस्लामिया पर, उलूम इस्लामिया पर, इस्लामियात पर जितने मकाले लिखे जाते हैं ज्यादातर बयानिया अंदाज पर मुश्तमिल होते हैं। वो कौन सा तर्ज तहकीक होता है जी? वो बयानिया तर्ज तहकीक होता है। उसमें देखा जाता है कि मिसाल के तौर पर आप तहकीक कर रहे हैं कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने सही बुखारी में किस किस किन किन शरायत के साथ उसमें रिवायात को जमा किया है। अब आप क्या कर रहे हैं, सही बुखारी का मुताला कर रहे हैं, उसके रावियों के हालात का जायजा ले रहे हैं, उसकी शुरुआत का। इमाम बुखारी ने खुद जो वजाहतें की हैं कि मैं ये शरायत हैं जिनके साथ मैं रावियों को जिक्र करता हूं, उनकी रिवायात को जिक्र करता हूं, ये सारा क्या है जी? ये बयानिया तहकीक हो रही है। आप उसके मनहत को समझ रहे हैं, उसके अंदाज को समझने की कोशिश कर रहे हैं, और भी किसी किताब के बारे में इसी अंदाज से जो तहकीक होती है कि उसकी तफसीलात, उसकी तशरीहात, उसको समझना, उसकी मालूमात को ज्यादा से ज्यादा इकट्ठा करना, इसको कहा जाता है बयानिया तहकीक। दूसरा अंदाज होता है तजज़ियाती तहकीक, तजज़ियाती, एनालाइज कर रहे हैं आप, एनालिटिक जो रिसर्च है उसको कहा जाता है तजज़ियाती तहकीक। तजज़ियाती तहकीक में क्या होता है, आप तजज़ियाती तहकीक में तजज़िया करते हैं, आप सिर्फ मालूमात को जमा करने पर इक्तिफा नहीं करते बल्कि उनका तजज़िया करते हैं, और ये आप मालूम करने की कोशिश करते हैं कि अगर फलाने ऐसा कहा तो क्यों कहा, अगर ऐसा है तो क्यों है। फला चीज की सिर्फ हालात का मुशाहिदा नहीं करना, उसकी वजूहात, उसके असबाब का मुशाहिदा करना है, उसका जायजा लेना है, और फिर आपने खुद से मुख्तलिफ किस्म के आदाद व शुमार का जायजा लेके आपने कोई नतीजा अखज़ करना है, आपने किसी नतीजे पर पहुंचना है। तो गोया कि आप देख रहे हैं कि तजज़ियाती मुताले में, तजज़ियाती तहकीक के अंदर हम एक कदम आगे जाते हैं, हम सिर्फ मालूमात जमा नहीं करते, मालूमात जमा करने के बाद उनका तजज़िया करके उनमें हम वजूहात तलाश करते हैं कि ऐसा क्यों हुआ है। ठीक है जी, आप मिसाल के तौर पर आपने मिसाल को मौजूद इस तरह का आपके सामने है कि हनफिया और शवाफे जो फुकाहा है, हनफी फुकाहा, शाफी फुकाहा में मिसाल के तौर पर नमाज के मसाइल के बारे में कहां कहां इख्तलाफ पाया जाता है। अब एक काम तो यह कि आप उनको जमा करेंगे कि कहां कहां इख्तलाफ पाया जा रहा है, ये क्या हुआ, बयानिया तहकीक। दूसरा काम यह है कि उसको जमा करने के बाद अब आप वजूहात और असबाब देख रहे हैं कि क्या वजह बनी है कि हनफी फिका और शाफी फिका में फर्क है, क्या क्या असबाब थे जिनमें हनफी फुकहा ने अलग राय कायम की, शाफी फुकहा ने अलग राय कायम की, इस पर आप करेंगे एक तजिया, और तजिया करने के बाद आप एक नतीजे पर पहुंचेंगे, ये क्या कहलाएगा, तजियाती तहकीक। ठीक है जी, इसमें क्या होता है कि सबबियत के ताल्लुकात होते हैं कि कौन सी चीज किसका सबब बनी, क्या वजह बनी, उस वजह का क्या नतीजा निकला, फिर उसके बाद क्या है कि फर्जिया मफरूजा क्या है हमारा, उस मफरूजे पर हम किस तरह पहुंचे हैं, मफरूजा मतलब हमारा, हमने हासिल क्या निकाला है उस सारी तहकीक से, और वो हासिल किन दलायल की रोशनी में निकाला है, वो सारे दलायल आप देंगे और फिर अपना एक हासिल निकालेंगे। और इसी तरह तकाबुल करते हैं, जैसे मैंने आपको बताया, फर्ज करो कोई तकाबुल इस तरह कर लेता है कि सही बुखारी और सही मुस्लिम इनकी अहादीस का आपस में तकाबुल करता है कि उनकी क्या शरायत थी हदीस बयान करने की, इमाम मुस्लिम की क्या शरायत है किसी रावी से हदीस बयान करने की, फिर आप इनका आपस में तकाबुली जायजा लेते हैं, ये तजज़ियाती तहकीक की सूरत है। ठीक है जी, तो तहकीक की दो किस्में हैं जो बुनियादी किस्में हैं, एक है बयानिया तहकीक और दूसरी है तजज़ियाती तहकीक। अगर यहां पर आप तहकीक की किताबों का मुताला करें ना तो बहुत ज्यादा तफसीलात और उलझाव बहुत ज्यादा है इसके अंदर, आदमी को समझ नहीं आता कि भाई टोटल किस्में हैं कितनी, ठीक है, और किस किस एतबार से हैं। तो मैंने अर्ज कर दिया कि बुनियादी जो तहकीक की किस्में वो दो ही है, ठीक है, कि आप या तो मालूमात जमा करते हैं या मालूमात जमा करने के बाद उनको एनालाइज करते हैं, आप किसी नतीजे पर पहुंचते हैं, बस ये दो बुनियादी किस्में हैं। उसके बाद तफसीलात इसमें और भी बहुत सारी
बयान की गई है, जो आहिस्ता आहिस्ता आप जब तहकीक करना शुरू होते हैं तो खुद ही आपके सामने आती चली जाती है। फिर तहकीक में एक अहम सवाल ये होता है कि तहकीक के बुनियादी अज्जा कौन कौन से हैं। क्या मतलब? मतलब ये है कि जब आप किसी मसले पर तहकीक करते हैं तो आपने किन किन मराहिल से गुजरना है, आपने कितनी चीजें वहां पर जमा करनी है या कितनी चीजें मुहैया करनी है। तो ये मैंने आपके सामने कुछ खुलासतन मुख्तसरन चीजें जिक्र की है। यहाँ पर बहुत सी चीजें होती हैं जो तहकीक के अज्जा बनते हैं। उनमें एक है कि जब सबसे पहली चीज तो ये है ना, तवज्जो फरमाए जरा, सबसे पहली चीज ये कि आप जिस मसले पर तहकीक करना चाहते हैं ना, उस तहकीक में आप अपने मौजू की शिनाख्त करें। कि मैं मिसाल के तौर पर अगर ये तहकीक के मैंने कोई भी मौजू अगर अखज किया है तो वो मेरे मौजू का दायराकार क्या है, मैं किन किन चीजों पर बहस कर सकता हूं। ठीक है जी, मिसाल के तौर पर आपको बहस करनी है इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह की मुहद्दिसाना हैसियत पर, मुहद्दिसाना अजमत पर, इमाम बुखारी का हदीस पे क्या मुकाम है। अब फर्ज करो इस तहकीक के दौरान आपको कहीं तहकीक मिल गई कि आप जनाब वाला आप रिसर्च करना शुरू हो गए कि इमाम बुखारी तो मुज्तहिद भी थे, ठीक है, अब इज्तिहाद में उनका क्या मुकाम था, आप उस तरफ निकल पड़े तो आपने क्या किया, अपनी तहकीक का जो मौजू था उसको छोड़ दिया। हुदूद का तायुन करना है आपने कि मेरी तहकीक का मौजू क्या है और मेरा दायराकार क्या होगा और मैं उस दायराकार में किन किन किताबों से इस्तेफादा कर सकता हूं, किन किन मौजूआत पर बहस कर सकता हूं। ठीक है जी, पहली बात तो ये है। दूसरी बात ये है कि तहकीक में, तहकीक का एक बुनियादी जुज है, आजकल आपको मालूम है कि तहकीकात बेशुमार हो रही है, सैकड़ों सालों से तहकीकात हो रही हैं, किताबें लिखी जा रही हैं और मकालात मौजूद हैं, लोगों की रिसर्चें दुनिया के सामने मौजूद है और जो जो आगे दुनिया बढ़ रही है, गुज़िश्ता जो चीज़ें थी वो मज़ीद निखर कर सामने आ रही है। तो आप चाहते हैं कि आप तहकीक करें या आप एक मुहक्किक बनना चाहते हैं तो आप अपनी जो भी तहकीक करेंगे तो जाहिर बात है आप ये चाहेंगे ना कि लोग उस तहकीक की कदर करें, उस तहकीक से किसी नतीजे पर पहुंचे, उससे कुछ समझे, उससे कुछ नए ख्यालात कायम करें, कुछ तरक्की तो हो। ठीक है, तो उसमें एक अहम तरीन जुज जो तहकीक का है वो है जिद्दत और तख्लीक। आप कुछ नया पैदा करें, आप कुछ जिद्दत लेकर आए, यानी आप ये सारी चीजें होती हैं तहकीक के आगाज से पहले। आप मौजू का तायुन जब कर रहे हैं उसमें आप क्या नया करेंगे, आप क्या चीज नई लोगों के सामने पेश करेंगे, किसी मौजू से मुताल्लिक नए जाविये कौन कौन से आप लेकर आएंगे, ये है तहकीक की जिद्दत और तख्लीक। देखिए, याद रखें हर जमाने में इसकी जरूरत है और आजकल इसकी जरूरत बिलखसूस इस्लामी उलूम में कहीं ज्यादा हो चुकी है, क्योंकि इतने नित नए किस्म के मसाइल आ रहे हैं कि उन सब से निपटना हर जो है मुहक्किक के लिए आसान नहीं है। तो अब आप मिसाल के तौर पर जो जदीद दौर के सियासी हालात हैं उन सियासी हालात पर आप तहकीक कर रहे हैं कि इस्लाम की रोशनी में इसका क्या मुकाम है, इसकी क्या हैसियत है, हुकूमत के क्या आदाब हैं, जम्हूरियत की क्या हैसियत है। इसी तरीके से अब अगर आप आ जाएं फिकी मामलात में, नितनी मुश्किलात पेश आ रही हैं, सूद के मामलात, बैंकिंग के मामलात, सूद की नित नई शक्लें पेश आ रही हैं, इसी किस्म के बहुत सारे नए से नए मसाइल जन्म ले रहे हैं, तो आप किसी ऐसे मौजू पर कलम उठाएं, किसी ऐसे मौजू को अपनी तहकीक का महवर बनाएं जिसमें जिद्दत हो, जिससे आपको तवक्को है कि लोगों को फायदा होने की उम्मीद है। जिद्दत होनी चाहिए, आप ये ना हो कि थोड़ा सा यहां से उठाया, थोड़ा सा यहां से उठाया और 5-7 किताबों को मिला के आपने एक नई किताब बना दी। ऐसा हो रहा है, ये नहीं हो रहा आजकल। जो हमारे मुसन्निफीन हैं, हमारे इस्लामी मुसन्निफीन तकरीबन 99% से ज्यादा जमा और कॉपी पेस्ट से काम चला रहे हैं और वो मुसन्निफ बन गए हैं, कोई नया ख्याल पेश नहीं कर रहे, कोई जिद्दत नहीं आ रही, कोई तख्लीकी काम वजूद में नहीं आ रहा, लोगों की मालूमात में इजाफा नहीं हो रहा, वही मालूमात जो पहले से मौजूद थी उन्हीं को आप एक इंतखाब करके तराशों की शक्ल में लोगों के सामने पेश कर रहे हैं। वो कहते हैं ना आजकल मुसन्निफ बनना बड़ा आसान, ठीक है, मुहक्किक बनना बड़ा आसान है, क्योंकि हर चीज तो लिखी हुई मौजूद है। तो भाई ये नहीं होना चाहिए।
अगर आप ये काम करना चाहते हैं तो फिर तहकीक करने की कोई जरूरत नहीं है, आप कोई और काम कर सकते हैं। लेकिन अगर आप वाकईतन मुहक्किक बनना चाहते हैं तो आपको ये गौर करना है कि मैं ये जो तहकीक कर रहा हूं इसमें नई बात लोगों के सामने क्या आ रही है, लोगों को क्या नया फायदा हासिल हो रहा है। इसी तरह आपकी तहकीक में वाकईत होनी चाहिए, यानी क्या मतलब, कोई फर्जी बातों पर मुश्तमिल तहकीक नहीं होनी चाहिए। तहकीक ऐसी होनी चाहिए जो लोगों के पेश आमदा मसाइल से मुतालिक हो, जिसे प्रैक्टिकल जिंदगी में लोगों को फायदा हो, अमली जिंदगी में फायदा हो। ऐसी कोई फर्जी तहकीक कि मिसाल के तौर पर आदम अलैहिस्सलाम जो पैदा हुए थे उस पैदाइश की कैफियत क्या थी। अब आप इस मौजू पर अगर तहकीक करना शुरू कर दें कि आदम अलैहिस्सलाम जब दुनिया में तशरीफ लाए थे तो उन्होंने वो किस जबान में बात करते थे या उनके साथ क्या हालात पेश आए, ठीक है जी, अगर आप इन मौजूदात को अपना महवर बनाएंगे नतीजा ये निकलेगा कि आपका वक्त भी सर्फ होगा और लोगों को अमली फायदा कोई नहीं होगा। आदम अलैहिस्सलाम, हजरत आदम अलैहिस्सलाम ने जन्नत में कौन सा फल खाया था, ठीक है, वो गंदुम था, गंदुम का दाना था, या है ना इसकी तहकीकात, ये जी वो अंगूर का दाना था, ये था क्या वो, ठीक है। अगर इस किस्म की तहकीकात को हम अपना मौजू बनाएंगे, वक्त का ज़िया है, लोगों को अमली फायदा होने वाला कोई नहीं है, बेशुमार मसाइल हैं जिनमें लोगों को मुश्किलात हैं, उलझने हैं, उन उलझनों को दूर करना यही तहकीक है। इसी तरीके से तहकीक आपकी जो है वो असल होनी चाहिए, मुस्तकिल बिजात होनी चाहिए, किसी और की तहकीक के साथ जुड़ी हुई नहीं होनी चाहिए। किसी और की तहकीक पर, किसी एक ही शख्स की तहकीक पर आप एतमाद ना करें। देखिए तहकीक का बुनियादी जो वस्फ है वो ये है कि आप आजाद हो तहकीक के अंदर, क्या हो जी, आजाद हो, किसी एक साहब की तहकीक पर एतमाद ना करें, ठीक है, बल्कि आपकी तहकीक आजाद हो, आप मुख्तलिफ जहां जहां से आपको मालूमात मिलने की उम्मीद है आप वहां से इस्तेफादा करें, वहां से मुताला करें, ठीक है। इस मौजू पर हमने गुज़श्ता जुमेरात भी बात की है, ठीक है, इसलिए कि ये बातें ये तहरीर के लिए भी जरूरी हैं, ये तहकीक के लिए भी जरूरी है, ठीक है जी। आप मुख्तलिफ मसादिर से, मुख्तलिफ मराजे से मुताला करके आप आजाद होकर मुख्तलिफ पहलुओं से एक मौजू पर बहस करें ताकि एक मौजू जो है वो सैर हासिल उस पर बहस हो सके। इसी तरीके से तहकीक में आपका उसलूब बेहतर होना चाहिए। ये उसलूब की बेहतरी तो जैसा कि मैंने अर्ज किया ये वक्त के साथ साथ इंशाल्लाह आपकी तहरीर में निखार आता जाता है, ये आप लिखने के साथ साथ इसको सीखते जाते हैं, ये अलग से कोई नई चीज नहीं है, ठीक है जी। उसके बाद जब आप तहकीक करते हैं तो एक अहम जुज जो तहकीक का है वो ये है कि आपको इस बात का बहुत ही मेहनत करके जायजा लेना होता है कि इस मौजू पर मुझे किन किन मसादिर और मराजे से मवाद हासिल होने वाला है, ये बड़ी अहम बात है, ठीक है। और जिन जो हजरात यूनिवर्सिटीज वगैरह से मुतालिक मालूमात रखते हैं वो उनको इस बात का अंदाजा हो सकता है कि जो यूनिवर्सिटी के तलबा हैं, जो पीएचडी के स्कॉलर्स होते हैं, उनको मसादिर और मराजे की फ्राहमी ही सबसे बड़ी मुश्किल होती है। लिखना उनको आता है, जमा करना उनको आता है, उनको वो मुरतब करना आता है, लेकिन मुश्किल कहां पेश आती है कि इस मौजू पर तहकीक हमें कहां से दस्तियाब होगी, उन मसादिर को फराहम करना, दस्तियाब करना, ये बहुत ही जान जोखिम काम हो सकता है बाज़ औक़ात, ठीक है। तो ये एक मेहनत का काम है। मिसाल के तौर पर आपको, आप इस मौजू पर काम करना चाहते हैं कि दो कौमी नजरिया, एक बड़ा अहम नजरिया रहा है, मुल्क पाकिस्तान की बुनियाद ही दो कौमी नजरिया है, दो कौमी नजरिए की इस्लाम में क्या हैसियत है। अब इस मौजू पर आप तहकीक करना चाह रहे हैं, अब इस मौजू पर अगर आप तहकीक करेंगे तो आपको बहुत से मसादिर की तरफ रुजू करना पड़ेगा जो कि हमारे फिकही मसादिर भी होंगे, फिका में क्या हैसियत है, कुरान और हदीस में, तफासीर में भी रुजू करना पड़ेगा, फिर आपको तारीख का भी जायजा लेना पड़ेगा कि जिन हजरात ने दो कौमी नजरिया की हिमायत की क्या पस मंजर था उनका, क्या वजूहात थी, वो उसकी तशरीह क्या करते थे, ठीक है जी, वो अपने नजरिए को कैसे बयान करते थे, और जो दो कौमी नजरिए के हामी थे वो अपने नजरिए की कैसे तस्दीक करते थे और उसकी बुनियाद क्या बयान करते थे, वो जाहिरी बात है तहरीक पाकिस्तान की किताबों का आपको मुताला करना पड़ेगा। ये है कि आप मसादिर का जायजा लें, मसादिर को फराहम करें, इस पर अच्छा खासा वक्त लगेगा, लेकिन जब आपके पास मवाद दस्तियाब होगा वो एक इल्मी, एक बहुत बड़ा अहम जखीरा बनेगा,
उससे उम्मत को फायदा पहुंचेगा। ठीक है जी। उसके बाद फिर आप एक अहम बात यह है, जैसे कि मैंने अर्ज किया कि बयानिया तहकीक क्या होती है, कि आप तहकीकात को जमा करते हैं, उनको समझते हैं, उनकी गहराई में जाते हैं, फिर उनको मुरतब करते हैं। ठीक है, तो आपको ये जरूरी हो जाएगा कि जहां जहां से आप मवाद दे रहे हैं उसको आप समझें, उसकी गहराई में जाए। ठीक है जी, उसकी जब तक गहराई में नहीं जाएंगे, उसको समझेंगे नहीं बारीक बीनी से, तब तक आप उस आप एक अच्छे मुहक्किक नहीं बन सकते, एक अच्छी चीज लोगों के सामने पेश नहीं कर सकते। बेसमझे चीजें जमा कर देंगे लोगों को, उससे कोई फायदा नहीं होगा। ये बिल्कुल ऐसे ही है जैसे हमारे एक साथी थे तखसुस के दर्जा में, तो वो एक दिन मेरे पास आए और आकर कहने लगे कि उमैद भाई, बात यह है कि उस्तादों ने मुझे एक सवाल दिया था फतवे का जवाब लिखने के लिए, तो ऐसा है कि मसला मैंने हल कर लिया। ठीक है, सुन रहे आप, मसला मैंने हल कर लिया है और सवाल का जवाब भी मैंने सारा तैयार कर लिया है, और मैंने जो माखज था फतवे की किताब है उससे मैंने मुताला भी कर लिया है और मैंने मुंतखब भी कर लिया है कि इसका हवाला क्या बनता है जो मैंने जवाब लिखा है, बस आप मुझे ये बता दें कि हवाले में इबारत कहां से कहां तक लिखनी है। चूंकि उस्ताद साहब ये पूछते हैं कि तुमने इतनी लंबी इबारत जो लिखी है इसमें से इस टुकड़े का तुम्हारे मसले से क्या ताल्लुक, तो आप मुझे ये बता दें कि मैं इबारत इस मसले के लिए शुरू कहां से करूं और खत्म कहां करूं। ठीक है जी, तो अगर आप बारीक बीनी से जायजा नहीं लेंगे तो फिर ये मसाइल पेश आएंगे कि आप बेसमझे आपने चीजें जमा कर दी हैं, आपका बारीक परेशान है कि ये बात कहां जा रही है, इस बात का मकसद क्या था। ठीक है जी, तो जायजा लें, उसको समझे, समझने के बाद फिर आप उसको अपने तहकीक के अंदर जगा दें। अब एक अहम बात यह है कि मुहक्किक के अंदर मतलूबा सिफात कौन सी होनी चाहिए। देखिए, ये कोई लंबी चौड़ी बात नहीं है, इसकी अगर तफसील में जाएं तो वही बातें जो आपको मगरिब के बाद अर्ज की, जो शरायत और ज़वाबित मुहद्दिसीन ने लगाई है एक रावी के लिए, एक मुहद्दिस के लिए, वो सारी एक मुहक्किक के लिए जरूरी है। ठीक है जी, तो इसकी ज्यादा तफसीलात में जानने की जरूरत नहीं है, अलबत्ता हम कुछ सिफात का यहां पर जायजा लेते हैं जो मुख्तसरन आप जरा एक नजर से देखें। कि एक यह है कि मुहक्किक के लिए दिलचस्पी लेना बहुत जरूरी है। यार ये तो तहकीक की बुनियाद है ना भाई। ठीक है, देखिए ये बहुत अच्छा लगता है कि हमारे नाम के साथ क्या लगे कि यार ये बंदा मुहक्किक है। ठीक है ना, है कि नहीं, ये सुनने में भी अच्छा लग रहा है, लेकिन मसला यह है कि एक वक्त लगता है, बिस्यार सफर बायत ताबुख्त शबद खाम में। ठीक है, खाम को पुख्ता होने में एक बड़ा वक्त लगता है। ठीक है, आप मेहनत करें, आपका महवर यह होना चाहिए कि जिस मौजू पर आप काम कर रहे हैं आप सैर हासिल गुफ्तगू करें, आप उसका कोई पहलू तिशना ना छोड़ें, एक मुदल्लन एक मुहक्किकाना गुफ्तगू हो, चाहे वो गुफ्तगू हो, चाहे वो तहरीर हो, चाहे वो किताब हो या मकाला। आपके अगर ये मिजाज बन गया तो आप मुहक्किक बन सकते हैं। तहकीक में दिलचस्पी जरूरी है, फिर इल्मी दयानतदारी जरूरी है। याद रखिए, ये तारीख का एक बहुत बड़ा ये सानहा है कि बहुत से लोगों ने तहकीक की और ऐसे अंदाज में तहकीक की कि उसमें बड़े ही खुफिया अंदाज से उन्होंने इल्मी खयानत कर दी। लोगों को, बेचारों को उन पर एतमाद था, वो उन पर भरोसा करते गए, नतीजा निकला कि बहुत से लोग उसकी वजह से गुमराह हो गए। मुस्तशरिकीन ने ही काम किया, मुस्तशरिकीन किन लोगों को कहा जाता है, मुस्तशरिकीन भी मुहक्किकीन का एक मजमुआ है जो कुफार हैं, अहले किताब हैं, लेकिन वो इस्लाम को उन्होंने अपना मौजूए तहकीक बनाया। अब उसके पीछे वजह क्या थी, ये एक बहुत बड़ी साजिश थी कि उन्होंने इस्लाम पर रिसर्च की, मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत पर उन्होंने किताबें लिखी और बड़े वो साफ़े हमीदा बयान फरमाए, लेकिन जहां उनका बस चला, ठीक है, और जहां उनको लगा कि यहां वो इल्मी खयानत कर सकते हैं, उन्होंने ऐसी इल्मी खयानत कर दी कि सैकड़ों हजारों लोग उससे गुमराह हो गए। ठीक है जी, उनका जवाब आज तक दिया जा रहा है उनकी इन खयानतों का, मुस्तशरिकीन के रद्द में किताबें लिखी जा रही हैं। तो ये इल्मी दयानतदारी एक मुहक्किक का खासा होना चाहिए। फिर याद रखे, फिर भले वो हमारे मसलक के बारे में हो, भले वो किसी और मसलक के बारे में हो, या अय्युहल्लज़ीना आमनु कूनू कव्वामीन बिलक़िस्ति शुहदा अलिल्लाह वलौ अला अन्फुसिकुम अविल वालिदैन वल अक्रबीन,
कि ऐ ईमान वालों, तुम इंसाफ को कायम करने वाले बनो, अल्लाह के लिए गवाही देने वाले बनो, चाहे वो अपने बारे में देनी पड़ जाए, अपने खिलाफ देनी पड़ जाए, अल्लाह का सिग्नल यहां पर वालिदैन के खिलाफ देनी पड़ जाए, करीबी रिश्तेदारों के खिलाफ देनी पड़ जाए। यह है तहकीक, इल्मी दयानतदारी। फिर एक मुहक्किक के लिए हाजिर दिमागी, कुव्वत हाफिजा, याद रखना चीज को, ये औसाफ भी जरूरी है। ठीक है, जब तक आप गायब दिमागी से काम लेंगे, चीजों को सही से याद नहीं करेंगे, समझेंगे नहीं, आप तहकीक में आगे नहीं जा सकते, पायदार नहीं हो सकती। सब्रो इस्तकामत है, तहकीक में जल्दबाजी नहीं होनी चाहिए। आपको हवाला नहीं मिल रहा, आपने ऐसे ही चीज खाम ही आगे नशर कर दी, नहीं, आप सब्रो इस्तकामत से काम लें, आप तलाश करें, जुस्तजू करें, आपको चीज मिल जाए, पुख्ता सबूत से दस्तयाब हो जाए, फिर आप उसको आगे फराहम करें। इसी तरह गैर जानबदारी, गैर मुदल्लल आरा से इज्तनाब किया जाए। मुदल्लल जो है ना आरा, सिर्फ जो मैंने बताया ना कि जो बुनियादी माखिज हैं उन्हीं से इंसान इस्तेफादा करे। फिर अखलाकी उसूलों की पाबंदी है, रास्तबाजी, सच्चाई से काम लेना, झूठ ना तराशना वगैरह वगैरह। इसी तरह एक चीज ये जरूरी है कि इंसान के अंदर अखलाकी जरूरत हो कि अगर वो चीज अपने बारे में अपने खिलाफ आ रही है तो उसको भी इंसान मिनवान बयान करे। ये ना हो कि अपने मसले की चीज को तो इंसान कमजोर दलाइल के साथ भी आगे चला दे, लेकिन जहां पर बात आए दूसरे फरीक की, वहां पर उनके मजबूत मसलक को भी इंसान जो है वो अपने तान और तशनी के साथ उनको कमजोर करने की कोशिश करे। अच्छा, ऐसा होता है या नहीं होता? ये चीजें हैं जिनसे हम एक अच्छे मुहक्किक बन सकते हैं। फिर तहकीक में अहम चीज ये होती है कि हमें यकसुई हासिल हो। देखिए, अगर आप चाहते हैं कि आप लिखने पढ़ने का काम करें, आप किसी चीज की खोज में लगे, तो आपको यकसुई दरकार है। कोशिश कीजिए कि आप एक ऐसा माहौल बनाएं कि जिसमें आप जो है ना, आपको मुताले में, तहकीक में आपको डिस्टर्ब और परेशान करने वाला कोई ना हो। ठीक है जी, ये है मुहक्किक की सिफात। और फिर एक अहम चीज, बहुत अहम चीज ये है कि हमें यह मालूम होना चाहिए कि हर चीज काबिल तहकीक और काबिल तनकीद नहीं है। याद रखिए, कुछ चीजें ऐसी होती हैं जो तहकीक से और तनकीद, तनकीद का मतलब मैंने अर्ज किया था, तनकीद का मतलब क्या है? परखना कि ये सही है या गलत है, ये अच्छी है या बुरी है, इन चीजों का जायजा लेना, इन चीजों की तहकीक करना। बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो इन तहकीकात से बालातर होती हैं, उनका रुतबा और मकाम इन तहकीकात से आगे है, ऊंचा है। ठीक है, मिसाल के तौर पर आप शख्सियात में आ जाए, अल्लाह ताला के जितने भी नबी हैं वो तनकीदात से बालातर है। उनको अल्लाह तबारक व ताला ने महफूज रहने का, मासूम होने का परवाना दे दिया है, और अल्लाह से बढ़कर शहादत, कुल अल्लाहु अकबरु शहादा, अल्लाह से बढ़कर गवाही किसी और की नहीं हो सकती। ठीक है जी, सहाबा इकराम तनकीद से बालातर हैं, इसलिए कि अल्लाह ने फरमा दिया रज़ियल्लाहु अन्हुम व रज़वानुहुम। लिहाजा आप अपनी तहकीक और अपनी रिसर्च में उनकी शख्सियत को इस लिहाज से मौजू नहीं बना सकते कि उसमें क्या सही था और क्या गलत था। मेरी बात समझ रहे हैं आप? देखिए, तहकीक इस लिहाज से जरूर हो सकती है कि किस नबी की सीरत के क्या क्या वाकयात महफूज हैं। आप मुस्तरद हवालों से उनको महफूज करें, लोगों के सामने पेश करें, उनकी सीरत से लोगों को फायदा होगा। ये तहकीक का मौजू है, बड़ा अच्छा, और इस पर किताबें हैं भी, कससुल नबीयीन वगैरह। ठीक है जी, तो उनके हालात लोगों को बयान करना, ये बहुत अच्छा, कुरान पाक में बयान किए गए हैं, अल्लाह के नबी के हालात बयान किए गए, सहाबा में से हर एक की शख्सियत हमारे लिए मिशाल राह है, उनको उनके हालात को बयान करें, तहकीक का महवर उसको इस हैसियत से बनाए, लेकिन इस हैसियत से नहीं कि हजरत अमीर मुआविया रज़ियल्लाहु ताला अन्हु में अलैहिस्सलाम क्या खूबियां और क्या खामियां थी, नहीं, ये हमारा मनसब नहीं, ये हमारा मनसब नहीं है। हजरत यूनुस अलैहिस्सलाम ने जब वो अजाब के बारे में सुना, आप चल दिए और फिर एक आजमाइश में पड़े, मछली के पेट में चले गए, आप यहां पर उनसे अलियाज बिल्ला क्या गलती हुई, ठीक है, क्या इकदाम उनका सही था, क्या होना चाहिए था क्या या नहीं, ये हरगिज हमारी तहकीक का मौजू नहीं बन सकता, इसलिए कि अंबिया इकराम अलैहिस्सलाम, सहाबा इकराम तनकीद से बालातर है। तो एक तो ये चीज है जो तनकीद से बालातर है। कुछ और चीजें भी हैं जो हमारी तहकीक और तनकीद का मौजू और महवर नहीं बन सकती। मिसाल के तौर पर मुतवातिर चीजें,
जितने अहकाम दीन के और शरीयत के हम तक तवातुर के साथ पहुंचे हैं, फिर चाहे वो तवातुर तबका हो, तवातुर तामुल, तवातुर इसनादी, तवातुर मानवी, ये तवातुर की अकसाम है, इस पर मैं ज्यादा गहराई में नहीं जाऊंगा, लेकिन तवातुर मुख्तलिफ किस्म का कुरान करीम है। कुरान करीम हम तक कैसे पहुंचा है जी? तवातुर से पहुंचा है। अब अगर कोई इंसान इस पर रिसर्च करना शुरू कर दे कि जी कुरान पाक की कौन सी आयत है जो है ज्यादा मजबूत वास्ते से पहुंची है, कौन सी आयत है जिसकी रिवायत कमजोर है, तो ये एक बिल्कुल ही गलत तहकीक है। इससे कि कुरान पाक सहाबा इकराम ने बेशुमार तादाद में याद किया था, फिर आगे याद होता रहा, फिर उससे आगे याद, फिर अगर लिखने में किसी एक सहाबी के पास या दो सहाबी के पास लिखा हुआ था तो वो तवातुर के खिलाफ नहीं, इसलिए कि याद तो सैकड़ों सहाबा को था, ठीक है, शायद हजारों में उसकी तादाद होगी, तो ये तवातुर तबका है, एक पूरा तबका पूरे तबके को सिखा रहा है, फिर वो अगला तबका उससे अगले तबके को सिखा रहा है। हजरत अबू दरदा रज़ी अल्लाह अन्हु के एक एक सबक में 30-30 हजार अफराद होते थे, 30 हजार अफराद एक सबक में बैठे। हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब कूफा तशरीफ ले गए, हजरत उमर हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु अपने जमाने खिलाफत में, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु गए थे हजरत उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के जमाने खिलाफत में, कूफा उनको भेजा गया था, बतौर गवर्नर भी, बतौर उस्ताद मुअल्लिम, सारी हैसियतें थी उनकी, इमाम भी वही थे। अब हजरत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु जब वहां तशरीफ लाए अपने जमाने खिलाफत में, तो उन्होंने क्या फरमाया कि अल्लाह ताला हजरत अब्दुल्लाह बिन मसूद रज़ी अल्लाह अन्हु पर रहम फरमाए, उनको जज़ाए खैर अता फरमाए, उन्होंने कूफा को इल्म से भर दिया, कूफा को इल्म से भर दिया उन्होंने, फिर उनके शागिर्द बड़े बड़े इल्मी हैसियत वाले हुए, ठीक है जी। तो ये एक एक सहाबी का मकाम है, हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु इनका बहुत बड़ा तालीमी हल्का था, तो ये तवातुर तबका है, तबका तबके को सिखा रहा है, तो इसमें कोई शक व शुबह की गुंजाइश नहीं, लिहाजा इसको हम तहकीक और तनकीद का महवर नहीं बना सकते। इसी तरीके से तवातुर वुजू का तरीका है, वुजू का तरीका हमें तामुल के साथ पहुंचा अमली तौर पर। अब अगर इसकी कहीं रिवायात आपको किसी जगह कम भी नजर आए तो अल्लाह के नबी ने वुजू किया और हजारों सहाबा ने अल्लाह के नबी को वुजू करते हुए देखा, फिर उन सहाबा को आगे उनके शागिर्दों ने देखा, ये तो 1400 साल से तामुल के साथ चला रहा है। बेशुमार नमाज का तरीका, नमाज के अरकान कौन से हैं, जोहर की नमाज, फजर की नमाज के अरकान की तादाद कितनी है, ये सारी चीजें तामुल से हमें पहुंची हैं। तवातुर इसनादी एक और बहुत सी अहादीस इतनी तादाद के सहाबा से मनकूल है कि वो झूठ पर जमा नहीं हो सकते, जैसे कि मल्लम ये तबव मन मन कजब आली के मुतामिदन फल ये तबव मकादा हो, मेरे नाम यहाँ लिखने में गलती हो गई है। फिर इसी तरह तवातुर मानवी है, हयात ईसा अलैहिस्सलाम, हजरत ईसा अलैहिस्सलाम हयात हैं और कि कुर्ब क़यामत में तशरीफ लाएंगे, ये मजमून एक अल्फाज से नहीं लेकिन मुख्तलिफ अल्फाज से इतना ज्यादा अहादीस में मनकूल है कि वो रिवायात सबके सब गलत नहीं हो सकती, ये तवातुर मानवी है। इन चीजों को तहकीक और तनकीद का महवर नहीं बनाया जा सकता, ये तनकीद और तहकीक से बालातर चीजें हैं। इसी तरीके से जो चीजें खिलाफ क़यास या अकल में नहीं आने वाली, हमारी अकल कासिर है उनके समझने से, कि भाई एक इंसान की रीह खारिज हुई या वो कज़ाए हाजत के लिए बैतुल्ला गया लेकिन उसको हुक्म क्या हो रहा है कि इस्तिंजा के बाद वो अपने हाथ को धोए, बाजू तक धोए, अपने बाजुओं को धोए, चेहरा धोए, सर पर मसा करे, ये वजू टूटने के बाद इन आज़ा को क्यों धोया जाता है, ये चीज़ हमारी समझ में, हमारी समझ से बालातर है। हम इन चीज़ों की हिकमतों और उनकी तहकीकात को कभी, यही हर्फ आखिर है, यही वजह है इसकी, हम इनको तहकीक का मौजू नहीं बना सकते। जो इंसान ये दावा करता है कि मुझे मकासिद का पता है, मुझे शरीयत की हिकमतों का पता है, वो झूठा दावा कर रहा है, इसलिए कि ये इल्म अल्लाह ताला के पास है। इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला क्या अगर आखिरत में हमारे इल्म में लाएंगे तो ये उसका फजल है। हम इन चीज़ों को अपनी तहकीक का महवर नहीं बना सकते। फिर तहकीक में एक अहम चीज ये होती है कि हम तहकीक में हवाला किस तरह देते हैं। तहकीक में हवाला देना ये एक बड़ी अहम चीज है। किताब का जिक्र किस तरह करते हैं, किताब के मुसन्निफ का, ये एक हवाला देने का एक तरीका कार है जो बाकायदा आजकल एपी स्टाइल जो चल रहा है वो हवाला देने का एक तरीका कार है। उसके मुताबिक आप अपनी किताब के अंदर, अपनी तहकीक के अंदर हवाला देंगे और इसी तरीके से किताबों के जो मसादिर और मराजे हैं उनकी आप पूरी फहरिस्त नकल करें। याद रखें कोई भी तहकीकी किताब, कोई भी तहकीकी मकाला, वो आपके उन किताबों के जिक्र से खाली नहीं होगा
कि जिनसे आपने इस्तेफादा किया, जिनको कहा जाता है मसादिर, कि मेरे इस मकाले के मसादिर क्या, मसादिर का मतलब क्या है, इसकी बुनियाद क्या है, मैंने कहां से ये अपना मकाला अखज किया, कहां से मुताला किया, कहां से इस्तेफादा किया। तो एक तो ये है कि उनकी फहरिस्त आप बनाएंगे, और दूसरा आप जिस किताब का जिक्र करेंगे उसका आप हवाला देंगे, मुकम्मल हवाला। अब हवाला देने का तरीका क्या है, हवाला देने का तरीका यह है कि जब आप किताब का जिक्र करते हैं तो पहली मर्तबा उस मसदर का, जिसको असल किताब मैंने यहां कहा है, उसका आप मुकम्मल हवाला दें। मुकम्मल हवाला देने का तरीका यह है कि सबसे पहले आएगा मुसन्निफ का नाम, मुसन्निफ का नाम आएगा, ठीक है, कि फला है, मिसाल के तौर पर इमाम बुखारी, ठीक है जी। अब ये तो हो गया मशहूर नाम इमाम बुखारी, उसके बाद आपने उनका मुकम्मल नाम लिखना है, पहले मशहूर नाम लिखेंगे आप अल बुखारी या इमाम बुखारी, ठीक है, उसके बाद आप उनका मुकम्मल नाम लिखे, मुकम्मल नाम क्या है उनका, मोहम्मद इब्नु मोहम्मद इस्माइल, ठीक है जी, मोहम्मद इब्नु इस्माइल आप उसके बाद, या उनका एक दो और उनके सिलसिला नसब में आप नाम लिख दें, ठीक है जी। फिर उसके बाद तीसरे नंबर पे आप लिखेंगे तारीख वफात, के उनकी वफात किस तारीख को हुई थी। ये एक तरीकाकार है हर मुसन्निफ के बारे में, अल मुतवफ़ा उसकी जो तारीख वफात है वो साथ होना जरूरी है। ये पहले होगा किताब का नाम आने से पहले। हमारे यहां क्या होता है, किताब का नाम आता है सफा नंबर जिल्द नंबर, नहीं तहकीकी अंदाज ये नहीं, तहकीकी अंदाज क्या है, पहले आप मुसन्निफ का नाम लिखेंगे, मशहूर नाम, मुकम्मल नाम पहले नहीं, पहले मशहूर नाम आएगा, फिर मुकम्मल नाम, और उसके बाद तारीख वफात आएगी, फिर आएगी किताब, किताब का जो नाम होगा सही बुखारी, ठीक है जी। आपने सही बुखारी लिख दिया, और उसके बाद फिर आप ये बताएंगे कि मकाम इशाअत कहाँ है, मकाम इशाअत थोड़ा आगे कर ले, आपने बताना है कि इसका नाशिर कौन है, मकतबा कौन है जिसने इसको शाया किया है, मिसाल के तौर पर मकतबतुल बुशरा है, ठीक है जी, उसने इसको शाया किया है, ठीक है जी, और वो कहाँ का है, कराची का है, तो आप कराची वहां पर मकाम इशाअत लिखेंगे, उसके बाद आप उसका सने इशाअत लिखेंगे कि मिसाल के तौर पर 2012 में ये किताब शाया हुई है, और अगर वो किताब मुतरजम है, असल किताब नहीं है अरबी की बल्कि मुतरजम है, तो फिर आगे आप लिखेंगे मुतरजम फुला साहब। ये है मुकम्मल हवाला किताब का, ये याद रखें। मिसाल के तौर पर आपके मुकाले में सही बुखारी से मिसाल के तौर पर 50 दफा इस्तेफादा किया गया, 50 हवाले आए हैं, तो आपने सिर्फ पहली मर्तबा ये मुकम्मल हवाला देना, ठीक है। सही मुस्लिम का यहां पर जिक्र आएगा, पहली मर्तबा आप उसकी तमाम तफसीलात देंगे, बाद में नहीं, ठीक है। उस इसी तरीके से जो भी किताब आएगी पहला हवाला आप मुकम्मल देंगे, जैसे यहां पर शौकानी, इमाम शौकानी मशहूर मुहक्किक हैं, तो बड़े बुलंद पाए के मुहक्किक हैं, पहले हमने लिख दिया मशहूर नाम अशौकानी, फिर हमने उनका पूरा नाम लिखा मोहम्मद बिन अली बिन मोहम्मद बिन अब्दुल्ला यमनी, ठीक है जी। फिर उनका हमने तारीख वफात लिख दिया 1250 हिजरी, और फिर उनकी किताब है अल बद्रु ताले बि महासिन इमाम बादल कर्री साहब, ठीक है। और फिर हमने बताया कि नाशिर कौन है जी, दारुल मारिफा, और बैरूत की ये किताब है, बैरूत से ये शाया हुई है, और तारीख नशर तारीख इशाअत क्या है 2018, और फिर आगे जिल्द नंबर 1 और सफा नंबर है, ठीक है जी। ये है हवाला देने का तरीका पहली मर्तबा। अब यही किताब अगर किसी और सफे पर दोबारा इसी किताब का हवाला आ रहा है तो बस फिर इतना ही काफी है कि आप मशहूर नाम, सिर्फ कौन से वाला, मशहूर नाम जो कि क्या है अशोकानी, और उसके बाद फिर किताब का नाम सीधा, बाकी तफसीला सारी छोड़ दें आप, सीधा किताब पर आ जाए अलबद्र ताले ये इलाखिरी, ठीक है, अलबद्र ताले भी महासिनी मम्बादल करनी साहब है, ठीक है। और फिर आप सीधा आ जाएं उसकी जिल्द नंबर और सफा नंबर पर, ठीक है। फिर तीन चीजें रह जाएंगी, मशहूर नाम, किताब का नाम, और फिर सीधा उसका जिल्द नंबर और सफा नंबर। ये दूसरी मर्तबा या आगे जितनी मर्तबा भी आ जाए उसका हवाला देने का तरीका। हाँ, अगर एक ही सफे पर उस किताब के 2-3 मर्तबा हवाले हैं तो हर मर्तबा नाम जिक्र नहीं करेंगे आप, अगली मर्तबा आप उसको आइजन कर देंगे, आइजन, ठीक है। ऊपर हवाला जिक्र है, नीचे आप हवाला देंगे तो आइजन के लफ्ज़ से आप उसको जिक्र कर देंगे, ठीक है जी। तो अब हवाला कहाँ देना चाहिए, ठीक है, आप किताब शाया कर रहे हैं, मकाले वगैरह लिख रहे हैं, तो हवाला देने के दोनों तरीके हैं, या तो आप हर सफे पर हवाला दें, हर सफे के नीचे, मतलब इस सफे के 2 हवाले हैं, उस सफे के नीचे लाइन लगी होती है और जो कंप्यूटर के सॉफ्टवेयर है उनमें ये सारी सेटिंग मौजूद होती है, आप सफे के नीचे भी हवाला
दे सकते हैं। दूसरा तरीका यह है कि आप जहां आपका पहला चैप्टर खत्म हो रहा है, पहला बाब या जिसको हमारे यहाँ फसल कहा जाता है, ठीक है जी, तो जहां पर एक चैप्टर खत्म हो रहा है या एक सेक्शन खत्म हो रहा है, सेक्शन के आखिर में या चैप्टर बाब के आखिर में जाकर भी आप हवाशी का अनुमान लगाएं, हवाशी, ठीक है, और हवाशी का अनुमान लगा के एक तरतीब से नंबर शुमार लगा के आपने जहां जहां हाशिया हवाला दिया था, हाशिया नंबर 1, 2, 3, 4 आप आखिर में आके सारे हवाले भी तरतीब वहां पर दे सकते हैं, ठीक है। हवाला देने के ये दो तरीके हैं। अब बात करते हैं कि किताबों की फहरिस्त हम कैसे देंगे, ठीक है जी। तो देखिये भाई, सबसे पहले आपने क्या करना है, ये देखिए, जैसे मैंने यहां पर जिक्र किया था ना कि आपने जो किताब के मुकम्मल तफसीलात जिक्र करनी है, मशहूर नाम, मुकम्मल नाम वगैरह वगैरह, जब आप मसादिर और मराजे का जिक्र करेंगे तो इस तफसीलात में से जिल्द नंबर और सफा नंबर को छोड़कर, जिल्द नंबर और सफा नंबर को छोड़कर बाकी तमाम तफसीलात आपने वहां मसादिर और मराजे में जिक्र करनी है। मिसाल के तौर पर आपने बताया कि मेरी किताब में एक हवाला अलबदरुल ताले का भी आया है, तो एक दफा आपने अलबदरुल ताले का पूरा नाम इसी तरीके से लिखना है, कहां जाके जी, मसादिरो मराजे के अंदर, ठीक है, और बस एक ही दफा लिखा जाएगा, मसादिरो मराजे में तकरार नहीं आएगा, ठीक है। हाँ, अगर एक किताब मुख्तलिफ मकतबों की छपी हुई है, मुख्तलिफ नाशिरों ने उसको शाया किया है, तो आप उनको हर एक नाशिर का जिक्र भी कर सकते हैं, ठीक है, करना चाहिए उसको। अच्छा, उसके बाद फिर आप जो फहरिस्त बनाएंगे ना, फहरिस्त को बनाया जाता है हुरूफ तहजी के अतबार से। मिसाल के तौर पर आपकी किताब के 100 हवाले, कितने हवाले हैं जी आपकी किताब, 100 हवाला, ये करना है आपने, हाँ, इसका आजम करें, और आपने पिछली असाइनमेंट भी मुझे दिखानी है, ठीक है। अच्छा, ये करना है आपने, तो अब आप क्या करेंगे कि हुरूफ तहजी के एतबार से मुरतब करेंगे इसको, 100 हवाले हैं आपके, तो आप हुरूफ तहजी के एतबार से इसको मुरतब करें। और फिर अगर आपकी किताबों में, मिसाल के तौर पे आपकी किताबें कुछ अरबी की हैं, कुछ उर्दू की हैं, ठीक है, कुछ अंग्रेजी जबान की हैं, तो बेहतर यह है कि आप अलग अलग फहरिस्त बनाएं, ठीक है, कि मिसाल के तौर पर अरबी मसादिर मराजे, उर्दू मसादिर मराजे, अंग्रेजी मसादिर मराजे, ये मसादिर मराजे हर जबान के आप अलग फहरिस्त, मसादिर मराजे उर्दू कुतुब, अरबी कुतुब, अंग्रेजी कुतुब, ठीक है जी, इस अंदाज से। इसी तरीके से आपने अगर इंटरनेट से इस्तेफादा किया है तो आप उन वेबसाइटों का पूरा एड्रेस जो है ना वो अपने मसादिर मराजे में शामिल करें, और ये आज तहकीक का आज के दौर में एक अहम जरिया है, इससे इस्तेफादा करें, ठीक है जी। और उनका हवाला भी उसी तरीके से दें कि वेबसाइट का पूरा नाम आप वहां पर दर्ज करें, और स्लैश लगाकर जितने भी आगे उन्होंने तफसीलात दी हैं, अपने पेज बनाए हैं, उन पूरे पेजेस का आपने हवाला वहां पर दे देना है। बात समझ आ रही जी, मशहूर वेबसाइटें हैं, kitabosunnah.com से आप इस्तेफादा कर रहे हैं, इसी तरीके से बेस्ट उर्दू बुक से आपने इस्तेफादा किया है, या और बहुत सी किताब वेबसाइटें हैं, archive.org से आपने इस्तेफादा किया है, तो जिस वेबसाइट से आपने वो किताब पढ़ी है या कोई मौजू पढ़ा है, मजमून पढ़ा है, तो आप उसका मुकम्मल हवाला वहाँ पर दे दें। रेख्ता बहुत बड़ी किताब वेबसाइट है उर्दू की, जहाँ हजारों किताबें मौजूद हैं, आप उसका हवाला दें, मुकम्मल हवाला दें उसका, ठीक है जी। अच्छा जी, उसके बाद एक अहम मौजू जो मैं आप हजरात से डिस्कस करना चाह रहा हूं वो ये है कि देखिए, ये वक्त है, ये दौर है, आपने अगर गुज़श्ता साल का बयान सुना हो मुफक्किर इस्लाम हजरत मौलाना अल्लामा ज़ाहिद राशिदी साहब दामत बरकातहू अलिया का, तो उन्होंने एक अहम बात यह बयान फरमाई थी कि ये दौर है मालूमात का। पहले दौर में होते थे लोग गहराई में जाने वाले, अब ज्यादा तो लोग गहराई में नहीं जाते, फैलाव में जाते, ये फैलाव का दौर है, मालूमात को जमा करने का दौर है। और मालूमात का हुसूल आजकल किस जरिए से होता है, मीडिया के जरिए से। और मीडिया में एक बड़ी अहम जो चीज है वो ये क्या है, हमारा ये कंप्यूटर है, ठीक है। तो एक मुहक्किक की हैसियत से, एक मुसन्निफ और एक रिसर्चर की हैसियत से हमें कंप्यूटर से इस्तेफादा करना चाहिए, और कंप्यूटर से इस्तेफादा करने के यकीन जानिए बहुत फवायद, ठीक है। और आज के दौर में बहुत सी चीजें ऐसी हैं जो हमें आम किताबों में, रसायल में दस्तियाब भी नहीं होती, हमें कंप्यूटर से इस्तेफादा करना पड़ता है। बहुत बड़ी बड़ी लाइब्रेरियां बन चुकी हैं जिनसे हर शख्स इस्तेफादा कर सकता है, तो लिहाजा हमें उनकी महारत होनी चाहिए।
देखिए एक तो है कंप्यूटर की फनी महारत, ठीक है उस पर तो हम बात नहीं करेंगे, ठीक है वो तो एक अलग मौजू है, ये मौलाना खुमैब साहब वो कोर्स भी करवाते होते हैं, ठीक है जी, लेकिन ये मौजू नहीं, हमारा मौजू ये है कि हम इंटरनेट से इस्तेफादा अगर करना चाहें तो हमारे पास जरिए कौन कौन से हैं और उसके फवायद कौन कौन से हैं। तो पहले हम उसके फवायद पर एक नजर डालते हैं। देखिए इससे एक तो ये होगा कि अगर आप कंप्यूटर के जरिए इस्तेफादा करते हैं तो आपकी बहुत सारी मशक्कत बच जाती है। फर्ज करें आपको कंप्यूटर चलाना नहीं आता, ठीक है आप क्या करेंगे, आप मुख्तलिफ किताबें पढ़ेंगे, ठीक है आपको हो सकता है सफर करना पड़े, किसी लाइब्रेरी में जाना पड़े, फिर आप हर हर हवाले को क्या करेंगे हाथ से अपनी किताब पर उतारेंगे, ठीक है फिर कहीं काटेंगे, कहीं तराशेंगे, कहीं उसको मुरतब करके आपको एक किताब हो सकता है कि 10 दफा लिखनी पड़े, ऐसा होता है तहकीक में, रिसर्च में, तसनीफ में ऐसा होता है, क्योंकि बहुत ज्यादा काट पीट करनी पड़ती है, बहुत ज्यादा रद्दोबदल करना पड़ता है, तरतीब बदलनी पड़ती है। अब फर्ज करें आपने फाइनल कर लिया, मुरतब कर ली, आपने पूरी किताब तैयार कर ली, अब वो जाएगी आपके कंपोजर के पास। जब वो कंपोजर के पास जाएगी यकीन जानिए आप बहुत मुश्किल में पड़ जाएंगे अगर आपको अच्छा कंपोजर नहीं मिलेगा, क्योंकि वो आपकी तहरीर में ऐसी गलतियां करेगा कि आपको संभालना मुश्किल हो जाएगा। और फिर अच्छा मिल भी जाए तो एक तो वक्त का वक्त बेशुमार आपका इसमें लग जाएगा, कई कई दिन कई कई घंटे आपके लग जाएंगे, और फिर कई मरतबा प्रूफ पढ़ना बार बार, एक जहनी कोफ्त जो होगी वो एक अलग है। तो काम में सहूलत ये है कि आप क्या करें, आप बुनियादी चीजें सीख लें, आप ज्यादा गहराई में कंप्यूटर के इंजीनियर ना बने, ठीक है जी। आपको मोबाइल चलाना आता है तो फिर कंप्यूटर चलाने में कोई दिक्कत की बात नहीं है, आप मामूली सा कोई कंप्यूटर हो, आजकल लोग चाहते हैं कि बड़ा आला से आला हो, नहीं बुनियादी जरूरत की चीजें किताबें पढ़ना भाई, ठीक है बुनियादी से बुनियादी कंप्यूटर से इस्तेफादा हो सकता है, ज्यादा सहूलियात उसके अंदर ना भी हो तो ये है कि उससे काम में सहूलत बहुत हो जाएगी। हत्ता कि बास टाइम आपको कंपोजिंग भी नहीं करनी पड़ेगी, ठीक है आपको जहां से हवाला दरकार है आप वहीं से चीज को उठा के अपने मकाले का हिस्सा बना लेंगे, ठीक है वक्त आपका बचेगा। फिर यह है कि आपको आपको मुस्तनद जो मसादिर हैं उन तक जल्दी रसाई होगी, ठीक है आप ये देखिए जरा मेरे सामने, आप ये देखें ये हमारे पास मकतबा ये सॉफ्टवेयर है, कोई मकतबा जिब्रील है, ये मिसाल के तौर पर आप देखें कि ये बहुत से मौजूआत पर यहाँ किताबें मौजूद है। यहाँ पर आप देखिए कुरान करीम है, हदीस शरीफ है, फतावा है, फिक उसूल फिक है, ठीक है जी। अब अगर आप सिर्फ तफासिर ही देखेंगे तो ये है हमारे पास जो सिर्फ उर्दू जुबान का ये मकतबा है, और उर्दू जुबान की ये जो तफासिर हैं ये बड़ी तादाद में यहाँ पर मौजूद है, ये देखिए आप यहाँ सारी मौजूद है, और आप जहां से भी हवाला लेंगे आप वहां से बड़ी आसानी से अखज कर सकते हैं, आपको कंपोज भी नहीं करना पड़ेगा, ठीक है। फिर उसके बाद अल्लाह आपको भला करे कि ये देखिए जरा ये मकतबा शामिला है जिसमें आप कुरान करीम से हर अंदाज से इस्तेफादा कर सकते हैं, जो कुरान करीम है उससे आप जिस अंदाज से चाहे कुरान करीम की आयात को अखज कर सकते हैं, कॉपी कर सकते हैं, और फिर उसके बाद जो ये अहादीस की किताबें हैं, देखिए कुतुब सुन्ना 1200 से जायद हदीस की किताबें हैं, फिकह की किताबें तकरीबन 500 से जायद फिकह की किताबें हैं, लेकिन ये मैं उन तलबा से कह रहा हूँ जो अरबी पढ़ते हैं, ये चीजें सीखना जरूरी है आजकल के दौर में, क्योंकि मालूमात की वसत इसी तरह आती है, ये आपके लिए जरूरी है। लेकिन अगर कोई अरबी का तालिबे इल्म नहीं है तो कम से कम वो उर्दू की किताबों से तो इस्तेफादा कर सकता है, ठीक है वो उर्दू की किताबों से इस्तेफादा करे। और फिर ये तो मैं वो चीजें बता रहा हूं जो एक सॉफ्टवेयर में सैकड़ों हजारों किताबें जमा हो गई हैं, इसके अलावा जो पीडीएफ की किताबें इंटरनेट पर जा लोगों ने सिर्फ तस्वीरें खींच खींच के उनको इंटरनेट पर चढ़ा दिया है, और या फिर यह कि स्कैनर से स्कैन करके उसको अपलोड कर दिया है, तो ऐसी बेशुमार वेबसाइटें हैं, आप वहां जाके किताब डाउनलोड करें और पढ़ें। ये रेख्ता जो है इंडिया की बहुत बड़ी वेबसाइट है, ठीक है ये बाकायदा उस पर इन्होंने बहुत बड़ा इदारा बनाया है, और ये बहुत बड़ी बड़ी लाइब्रेरी है इनकी जिससे ये इस्तेफादा करते हैं, और किताबें कई किताबें ऐसी हैं जो नायाब है पूरी दुनिया में जो इन्हीं के पास दस्तियाब रेख्ता.com पर, ठीक है। तो ये मेरी दरख्वास्त है कि इंटरनेट से आप इस्तेफादा करें, इससे आपको काम में बड़ी सहूलत होगी, और इसी तरीके से आप जो है वक्त भी बचा सकेंगे आप। और फिर यह कि मवाद की वसत आपके पास बड़ी है। एक आम आदमी जब मुताला करता है ना, तो तहकीक करते वक्त मुताला करते वक्त अगर हमें हमारा मवाद मतलूबा जगह से दस्तियाब ना हो तो हम बाज़ों में थक जाते हैं, हो
होता ही नहीं होता। अगर हमें पता चले कि यार इस लाइब्रेरी में मैं आया था, मेरी मतलूबा किताब तो यहाँ है ही नहीं, तो आप कहेंगे अच्छा चलो कोई नहीं, ठीक है। लेकिन यह है कि दो चार लाइब्रेरी में जाना आपके लिए मुश्किल है, सफर करना मुश्किल है। आजकल वो बात नहीं है कि जनाब आप एक एक किताब के लिए सफर करें दूर तक के, इतना जज्बा हमारे अंदर नहीं है, ठीक है। तो बेहतर यह है कि हम उन किताबों को एक जगह पर लेकर आए, ठीक है, और हम उस लाइब्रेरी से इस्तेफादा करें। अल्लाह करे कि हमारे यहाँ कोई ई लाइब्रेरी बने कि जिसमें कोई लाखों कुतुब एक ही जगह पर मौजूद हो और उससे इस्तेफादा आसान हो, तो फिर वो एक अच्छा मरकज होगा। लेकिन तब तक आप अपने पास लाइब्रेरी अपने कंप्यूटर में महफूज कर सकते हैं, बजाय इसके कि इधर उधर की चीज़ों से इस्तेफादा करना है। ये है काम की चीज़ जो आप अपने कंप्यूटर में जिनसे इस्तेफादा कर सकते हैं, ठीक है जी। अच्छा, ये है कंप्यूटर के जो इसके जो इससे इस्तेफादा करने के मकासद हैं और फवायद हैं। मैं यहाँ पर आपको कुछ वेबसाइटें बता रहा हूँ, तलबा से मेरी दरख्वास्त है कि इनको अपने पास नोट करें ताकि कल को आपको ये फ़ायदा देंगी इंशाल्लाह ताला। पहली है बेस्ट उर्दू बुक, ये देखें आप यहाँ पर देखिएगा कि यहाँ पर ये है, ये इसको आप ज़रा अपने पास महफूज करें। ये बेस्ट उर्दू बुक के नाम से ये अच्छी, इस पर हज़ारों किताबें इस वेबसाइट पर मौजूद हैं, ठीक है जी। फिर इसी तरह एक वेबसाइट है किताबोसुन्नत.com, किताबोसुन्नत.com बड़ी अच्छी वेबसाइट है। मैं आपको इनका दिखा भी दूंगा, इनके जो पेजेस हैं, ये हमारे पास वेबसाइट है, ये बेस्ट उर्दू बुक के नाम से है, ठीक है जी। ये वेबसाइट है और ये रोज़ाना तकरीबन कोई ना कोई किताब अपलोड कर देते हैं, तकरीबन रोज़ाना कोई नई किताब आ रही है, ठीक है जी। इसके बाद ये है हमारे पास किताबोसुन्नत.com, ये लाहौर में बहुत बड़ा इदारा है दारुस्सलाम, ये उनके तहत ये काम हो रहा है। इसके बाद भी इनके बाद भी हज़ारों किताबें हैं जो इस मकतबे पर मौजूद हैं, ठीक है जी। इसी तरीके से शामिला उर्दू के नाम से तो मुख्तलिफ किस्म के इंटरनेट पर मकतबे बने हुए हैं, आप उनसे इस्तेफादा कर सकते हैं। ये मकतबा शामिला उर्दू के नाम से है, आप यहाँ से इस्तेफादा कर सकते हैं, ठीक है जी। और इसके अलावा दीगर बहुत सी वेबसाइट्स हैं जहाँ आप किताबों को पढ़ सकते हैं। देखिए ये कुरान पाक है या हदीस मुबारक आप खोलना चाहें तो ये बड़े अच्छे अंदाज में। इसी तरह ये जो मकतबा जिब्रील मैंने आपको बताया, ये इंटरनेट पर आजकल दस्तयाब नहीं है, इनकी वेबसाइट बंद हो गई है, लेकिन ये आप देखेंगे तो यहाँ मुस्तनद तफासीर कुरान पाक की और इसी तरह अहादीस हैं, अहादीस के मजमूए हैं सारे, ठीक है। फिका की किताबें हैं, उर्दू ज़ुबान में हैं, ठीक है। ये मकतबा उर्दू ज़ुबान से मुतालिक है और मैं आपको बताऊँ कि ये जो आज का सबक है इसमें बहुत सी चीज़ों से मैंने यहाँ से इस्तेफादा किया, मकतबा जिब्रील से। आप यहाँ पर सर्च कर रहे हैं, ज़रा देखिएगा, मैं आपको थोड़ा डेमो देना चाह रहा हूँ ताकि आपको पता चले कि इसमें सहूलत कितनी ज़्यादा है। फर्ज करें आपने लिख दिया है यहाँ पर उसूल तहकीक, ठीक है जी। अब उसूल तहकीक कई किताबों में मौजूद है, वो आपके सामने पूरी लिस्ट खुल कर आ गई है, एकदम से आ गई, ठीक है। आप सिर्फ तहकीक लिखते हैं तो तहकीक से मुतालिक ये देखिए सैकड़ों हवाले आपके सामने आ गए, ये देख रहे हैं आप, ठीक है। आप जितना चाहें इस्तेफादा कर सकते हैं, कितना आसान हो गया ये। और ये वो किताबें हैं जिनमें आपको पता है ये कहाँ से शाया हुई है, ऐसा कोई गैर मुस्तनद नहीं है, ये अक्सी किताबें हैं, इनके राइटर इनके ये नाशीन वगैरह सब सन इशात सब महफूज है। तो ये चीज़ें हमारे सीखने की हैं इस वक्त, ठीक है जी, ये हमारे फ़ायदे की चीज़ें हैं। इसके अलावा आप जो है इंटरनेट पर एक आजकल जो नया दौर आया है वो है AI का, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस, ठीक है जी। उससे आप इस्तेफादा करें, आप कोई भी इबारत देते हैं, ये है मैंने ये दो चीज़ें खोली आपके सामने आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस की। एक है गूगल का, जिसको बार्ड AI का नाम दिया गूगल ने, BARD बार्ड AI, ठीक है। अच्छा, इसकी उर्दू ज़बान बड़ी ज़बरदस्त है, इसकी उर्दू ज़बान बड़ी अच्छी है। आजकल ज़्यादातर लोगों को ChatGPT के बारे में पता है, ठीक है, तो ChatGPT बड़ी अच्छी AI है, उससे बड़े बहुत फ़ायदा होता है
उससे आप काम लें मुख्तलिफ किस्म के, लेकिन उसकी उर्दू कमज़ोर है ज़रा, इतनी अच्छी नहीं है उसकी उर्दू, वो इंग्लिश के थ्रू उर्दू समझता है, ठीक है। लेकिन यह है कि ये जो बार्ड AI है ये उर्दू ज़बान बड़ी अच्छी समझता है। अब इसकी इसकी उर्दू की इबारत मैं अगर आपको पढ़ के सुनाता हूँ, कहते हैं तशरीफी तहकीक के बरक्स तजियाती तहकीक सिर्फ एक मजहर की वजाहत। मैंने अंग्रेजी से मवाद लिया था, मैंने उसका तर्जमा करो और मैंने बिनवान नहीं लिया, हाँ ये देख लेना आप जरा, ठीक है। अच्छा ये मैं आपको दिखा रहा हूँ, ये शायद थोड़ा नजर नहीं आएगा, मैं कॉपी करके ना कहीं पेस्ट करके इसको बड़ा करके दिखाता हूँ आपको, आप हैरान रहेंगे कि इसकी उर्दू कितनी अच्छी है, हमारे बड़े बड़े राइटरों की नहीं होती। ये देखें, ये इसका तर्जमा है, अंग्रेजी जबान से किया है इसमें, कि तशरीफी तहकीक के बरक्स, इसने कामा भी लगाया आगे, तजियाती तहकीक सिर्फ एक मजहर की वजाहत करने से आगे जाती है और उसके पस मंजर में मौजूद अवामिल ताल्लुकात और वजूहात को समझने की कोशिश करती है। तजियाती तहकीक का बुनियादी मकसद क्यों और कैसे के सवालात का जायजा लेना है, मुख्तलिफ मुतगय्यिर के दरमियान सबबियत के ताल्लुकात में दाखिल होना है। ये AI की इबारत है जो कि एक मशीन है, क्या है, ठीक है। हमारे बड़े बड़े मुहक्किकीन इस लेवल का नहीं लिख सकते, ठीक है, ये इनसे इस्तेफादा करें। लेकिन एक बात याद रखें, टेक्नोलॉजी से इस्तेफादा करना चाहिए, एतमाद नहीं करना चाहिए उस पर, मैं पहले भी कहता रहा, ठीक है। ये चीजें अगर आप साथ लाएंगे तो यकीन जानिए, आजकल दौर है कंप्यूटर का, मतलब ये है कि अगर आप एक अच्छे और कामयाब डॉक्टर बनना चाहते हैं, आपको थोड़ी बहुत वाकफियत कंप्यूटर से होनी चाहिए। अगर आप एक अच्छे राइटर बनना चाहते हैं, आपको कंप्यूटर से थोड़ी सी वाकफियत होनी चाहिए। अगर आप एक अच्छे खतीब और वाइज बनना चाहते हैं, थोड़ी बहुत वाकफियत आपकी कंप्यूटर से होनी चाहिए। ये हर चीज के साथ जुड़ा हुआ है, चूंकि इंफॉर्मेशन है, इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी है, मालूमात, और मालूमात तो डॉक्टर को भी चाहिए, इंजीनियर को भी चाहिए, आलिम दीन को भी चाहिए और मुहक्किक को भी चाहिए। तो इन ज़राए से इस्तेफादा करना और उनको सीखना बहुत ज़रूरी है। खुलासा कलाम ये हुआ आज के सबक का कि जो तहकीक है वो तहकीक का मतलब है खोज लगाना, गहराई में जाना, और तनकीद का मतलब ये है कि परखना सही और गलत को, अच्छे और बुरे को, बेहतर या कम बेहतर को, औला खिलाफ औला को समझना, ये तनकीद है। तहकीक और तनकीद ये दोनों एक दूसरे के साथी हैं, ये हर रिसर्च का हिस्सा होते हैं, हर तहकीक का हिस्सा होते हैं, ये दोनों चीजें साथ साथ होती हैं। और जो तहकीक के जो बुनियादी किस्में हैं वो दो हैं, एक है बयानिया तरीका और दूसरा है तजियाती तरीका। बयानिया तरीके में आप मालूमात को जमा करते हैं, मुरतब करते हैं, समझते हैं, ठीक है जी, और आगे पेशकश करते हैं, और तजियाती तरीके में आप जायजा लेके आप उसकी वजूहात, असबाब और इस उनसे कोई नतायज निकालने की कोशिश करते हैं, ठीक है जी, ये आपका तजियाती तरीका है। उसके अलावा मैंने अर्ज किया कि हमारी ये जो तहकीक की रिवायत है उसकी उसकी जो बुनियाद है वो कहाँ से शुरू हुई है और इसमें हमारा कितना अमल दखल है और हमें अपने मिजाज को तहकीकी बनाने में क्या नीयत और अज़म करना चाहिए कि हम सहाबे किराम और हम अपने उन मुहक्किकीन की पैरवी कर रहे हैं जो किसी दौर में हमारा ही खासा था। हमारे एक उस्ताद साहब फरमाते थे कि मुसलमान हमेशा इल्म पसंद होता है। मुसलमान क्या होता है जी, हमारे दीन के अंदर ये बात दाखिल है, इल्म को पसंद करना, तहकीक को पसंद करना। तो अल्लाह तबारक व तआला आज जो बात की गई इसको कबूल फरमाए, जो कमी को ताई अल्लाह तबारक व तआला माफ़ फरमाए। व आखिर दुआ अलहम्दुलिल्लाह।